साउंड इफेक्ट्स, जिससे हमारे वीडियो में चार चांद लग जाता है। और हम तो साउंड इफेक्ट्स कोई वेबसाइट या एडिटिंग सॉफ्टवेयर से ही लेते हैं और मुझे देखना था कि ये एक्चुअल में कैसे बनाते हैं, तो मैंने भी रिकॉर्ड करूंगा कुछ साउंड इफेक्ट्स जैसे कि दरवाजा का और ड्रॉअर, कीबोर्ड एंड माउस। एंड थोड़ा एडिटिंग करने के बाद ये रहा फाइनल रिजल्ट।